हेलो एवरीवन, वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू इन गुरपुष्प ऑफिशियल। आज मैं आपके साथ एक विंटर स्पेशल होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, जिससे कि आपका कफ़ एंड कोल्ड एकदम से छूमंतर हो जाएगा। ये ड्रिंक हम जब भी वेदर चेंज होता है तब भी हम ट्राई करते हैं, क्योंकि वेदर चेंज होने से अक्सर ही हमें कफ़ एंड कोल्ड हो जाता है। तो चलिए अब इस होम रेमेडी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने एक पैन में 1 चम्मच देसी घी का लिया है। और जब देसी घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें 1 बड़ा चम्मच बेसन का ऐड कर दूंगी। देखिए, अब मैंने 1 बड़ा चम्मच बेसन का ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने बेसन को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। मैं इस वीडियो में आपको जो भी इंग्रेडिएंट्स बता रही हूँ वो मैंने 1 कप की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही लिए हैं। अगर आपने इसको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना हो तो आप उनको इंक्रीज़ कर सकते हो। आपने जितने लोगों के लिए बनाना है आप उतना ही आगे मटेरियल उसमें डाल सकते हो। देखिए, अभी बेसन है जो घी को एब्जॉर्ब कर रहा है और कैसे एकदम से इकट्ठा हुआ है। और थोड़े टाइम के बाद ये घी को जब छोड़ना स्टार्ट कर देगा तब ये पैन में पूरी तरह से फैलना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए, अभी थोड़ा थोड़ा स्टार्ट हो भी चुका है। आपने इसको चलाते रहना है, ज़्यादा देर के लिए इसको छोड़ना नहीं है, वरना बेसन है जो वो जल जाएगा। चलाते हुए ही आपने बेसन को भून लेना है। जब आपको बेसन का एक अच्छा अरोमा आने लगे और उसका कलर भी आपको गोल्डन ब्राउन होता दिख जाए तब आप समझ लीजिए कि बेसन अच्छे से भून चुका है। अभी देखिए, बेसन ने हल्का हल्का अपना कलर चेंज करना स्टार्ट कर दिया है। बस अभी 1-2 सेकंड्स में ये भुन के रेडी हो जाएगा। अभी हम इसको हल्का सा थोड़ा और ब्राउन करेंगे। और आपको एक इसका बहुत अच्छा अरोमा भी आना स्टार्ट हो चुका होगा।
अभी ऑलमोस्ट इसका परफेक्ट गोल्डन कलर आ चुका है और अब हम इसमें 1 कप पानी का ऐड कर देंगे। एक कप पानी ऐड करने के बाद आपने बेसन को चलाते रहना है ताकि उसमें कोई भी लम्प्स ना पड़े। और जब आपको लगे कि बेसन अच्छे से पानी के साथ मिक्स हो चुका है तब आप उसमें शुगर ऐड कर दीजिए। शुगर इसमें थोड़ी सी ज़्यादा ही चलती है, पर अगर आपको कम मीठा पसंद है तो आप कम भी ऐड कर सकते हो, बट इसमें थोड़ी सी एक्स्ट्रा स्वीटनेस है जो वो ही शुगर अच्छी लगती है। मैंने 1 कप बनाने के लिए 3 चम्मच शुगर के ऐड किए हैं इसमें। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो। और इसको हम अब अच्छे से एक बॉयल आने देंगे ताकि शुगर है जो अच्छे से वो पक जाए। ये ड्रिंक आपने नाइट में ही ट्राई करनी है तो ही आपको इसका ज़्यादा इफ़ेक्ट पता चलेगा। दिन में भी आप ये ड्रिंक ले सकते हो, पर अगर आप नाइट में लेंगे तो आपको इसका ज़्यादा इफ़ेक्ट मिलेगा। और इस ड्रिंक में आपने पानी का ही यूज़ करना है। कुछ लोग दूध भी ऐड करते हैं, पर दूध से रेशा होता है तो वो इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करेगी। आप इसको पानी के साथ ही बनाएं और इसको एंजॉय करें। आप इस ड्रिंक को बनाएं और लें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपके लिए ये ड्रिंक कितनी इफ़ेक्टिव रही। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।